वो वन टाइम बोलो गंगे मैया की हिप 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 ऑन द जोश। इस रैपिड का नाम है रोलर कोस्टर। सब रेडी हैं? जाओ आप आगे जाओ। फिर चलाइए पैडल फॉरवर्ड। ला भाई खींच के चलाओ, खींच के सबके सब पूरा बॉडी मूवमेंट करो। थोड़ा जल्दी चलाओ, जल्दी जल्दी जल्दी। थोड़ा खींचो पानी को, खींचो जल्दी। खींच के रखो, खींच के। चलाओ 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 चलाओ। पूरा बॉडी मूवमेंट करो, बॉडी मूवमेंट। दम लगा के, दम लगा के। पावर लगाओ, पावर लगाओ। खींचो खींचो खींचो। राइट वालों कमजोर हो गए, राइट साइड वाले कमजोर हो गए। चलाओ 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 चलाओ। बन जा बन जा। ओके स्टॉप स्टॉप स्टॉप। इधर देखो, थोड़ा शोर मचाओ। गंगे मैया की, गंगे मैया की, गंगे मैया की। चलिए चलाइए पैडल फॉरवर्ड। पानी को खींचना सिंपल है। हाँ, बॉडी मूव करके। अगर आपका पैडल हवा में भी चलेगा तो भी बॉडी मूवमेंट से हमारी रात आगे जाएगी। पानी को खींचिए। पीछे वाले जो पीछे हैं आप सपोर्ट करिए, जो आपके आगे बैठे हैं उनको सपोर्ट करिए आप। ओके स्टॉप। पीछे देखिए कैमरे में। देखो थोड़ा शोर मचाओ। अभी नहीं, स्टॉप स्टॉप स्टॉप। इधर देखो कैमरे की तरफ, शोर मचाओ। ठीक है, अभी जो रैपिड आने वाला मेजर रैपिड है, लगातार 3 रैपिड आएंगे। ठीक है, स्टॉप है, स्टॉप है। तो रैपिड का नाम आएगा गोल्फ कोर्स। चलिए चलाइए पैडल फॉरवर्ड। बॉडी मूवमेंट के साथ चलाना है। कमर में दर्द सा ओके स्टॉप स्टॉप स्टॉप। हाँ ऐसे ही। हाँ स्टॉप बोलूँ, वहाँ रुक जाओ। तो इस रैपिड का नाम है गोल्फ कोर्स। चलिए चलाओ पैडल फॉरवर्ड। चलो भाई खींच के चलाओ, खींच के। थोड़ा स्पीड बनाओ, स्पीड बनाओ। स्पीड के साथ। तो भयंकर खींचती है। ओके स्टॉप स्टॉप स्टॉप। बढ़वा दी इन्होंने पूरी राइट में बढ़वा दी। चलो भाई चलो चलो चलो। पैडल पैडल। राइट में बढ़वा दी। ओके स्टॉप। पूरी राइट में लगे। चलो इधर देखो, इधर पीछे देखो कैमरे में। कैमरे में देखो, कैमरे में। ये मजा आया। भैया की इस रैपिड का नाम है क्लब हाउस। क्या नाम है सर? क्लब हाउस। चलिए चलाइए पैडल फॉरवर्ड। पैडल पूरा डिप करो पानी के अंदर। हाँ चलो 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 चलो। थोड़ा बॉडी पावर लगाओ, बॉडी पावर। बॉडी के साथ चलाना है। खींचे थोड़ा पानी को, खींचो। बॉडी मूव, बॉडी मूवमेंट, बॉडी मूवमेंट। ओके स्टॉप। चलो इधर देखो कैमरे की तरफ, शोर मचाओ। बोलो गंगे मैया की। खड़े हो जाओ अपनी अपनी जगह पे, खड़े हो जाओ। खड़े हो जाओ, स्टैंड अप। पैडल ऐसे, पैडल को खड़े करके हो जाओ ऐसे।
बैलेंस बनाओ बोलो गंगे मैया की चिल्ला लो जोर से चिल्लाओ चले बैठ जाइए आगे एक रैपिड आ रहा है रैपिड का नाम है कैच फ्लो ये अलग है चलो भैया इधर देखो 1 टाइम बोलो गंगे मैया की हिप हिप हुर्रे ठीक है रैपिड का नाम है इनिशिएशन बैल लॉक रखना है थोड़ा तेज चलाना है चलो फॉरवर्ड चलो थोड़ा स्पीड दो स्पीड और था वो हाफ बिंडीज पहन के चलता था ओके स्टॉप बहुत का सामान बन रहा है तो चलो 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 वो तो डर रहा है चलो भाई खींच के लो खींच के ये लेफ्ट वाले थोड़ा पावर लगाओ ओके स्टॉप चलाओ पैडल अगेन थोड़ा तेज चलाओ तेज जल्दी जल्दी थोड़ा सा यहाँ पे तो जंप करो चप्पल खोल के जाओ भैया रस्सी पकड़ के जाओ आगे पानी तेज आएगा पास में आओ चल भाई जाओ आराम से जाओ आराम से उतर अरे कुछ नहीं होगा जैकेट पहना रखा है कोई दिक्कत नहीं जाओ सैंडल खोल लो सैंडल चलेगा अरे कुछ नहीं भाई आराम से उतर जाओ इस रस्सी को पकड़ना है इधर आ जाओ सारे भैया आगे वाली रस्सी पे आओ सारे रस्सी को कैसे पकड़ना है बस मुंह बस थोड़ा बॉडी पकड़ के रखो रिलैक्स करो रिलैक्स ऐसे रस्सी पकड़ो रस्सी अरे कहाँ थोड़ी देर के लिए होता है वो आगे हो जाओ चलो भाई आप भी जाओ आओ भैया इधर आओ भैया रस्सी पकड़ो आराम से इधर आओ इधर जल्दी जाओ आप खड़े हो जाओ जम मारो चलो अरे भाई नॉर्मल है ये स्टील मोटर है चलो ये भाई डर रहा है अभी उल्टा लेट जाओ हाँ उल्टे लेट जाओ देखो हाथ पैर में नहीं चला रहे आराम से जाओ चलो हाथ कैसे करना ऐसे हाथ सीधा ऐसे रखा आप सीधा ऐसे आप भी भैया इसमें वजन डालो आराम से वजन डालो सीधा रख कोई दिक्कत नहीं चलो भाई जाओ आराम से उतर जाओ एक मिनट रुक जाओ चलो जाओ छोड़ दो अपने आप को छोड़ दो अरे कूद जा पानी है चल भाई ये हो जाएगा हाँ जाओ चलो भैया उसको धक्का मारो आगे आ जाओ दोनों आगे आ जाओ आगे आओ दोनों देखो इसको भाई राउंड नहीं करना है रस्सी हाथ पे से निकालो अरे डर क्यों रहा है आराम से लटका रहे बस आराम से लेटा रहे पैर ऊपर कर ले आराम से लेट जाओ बस मुंह बंद रखो मुंह जब पास में आती है हल्का पैर से पुश करना है पैर से धक्का मारो पीछे जाओ लंबी रस्सी करो लंबी पीछे जाओ वो देखो कितना पीछे आराम से लेट रहो चलो आप भी इधर आओ भैया लंबी रस्सी पे आओ ना सारे बड़ी वाली पे पकड़ में नहीं आ रहा है पानी करना है देखो भाई साइड से जैकेट पकड़ दोनों आते हैं साइड से नीचे से अरे नीचे से पकड़ना नीचे से ये नीचे कहाँ होता है जैकेट का नीचे होता है अरे कमर से यहाँ से नीचे खींच उसको नीचे खींच जोर से खींच लिया खींच नीचे खींच और खींच ऐसे खींच के रख और खींच खींच लिया और खींच उधर से खींच
धक्का मारो उस बोर्ड को, धक्का मारो। चलो इधर देखो, थोड़ा शोर मचाओ। आप लोग भैया सारे एक ही रस्सी पे जाओ आगे। इधर आओ ना, भैया आप लोग भी ना इधर आओ, इधर आओ आप लोग इधर जाओ। इधर ये लंबी रस्सी करो भैया, लंबी रस्सी करो, पीछे जाओ। आपको कह रहा हूँ भैया पीछे जाओ, रस्सी उनको दे दो, फिर रस्सी उनको दे दो, अपने उधर से निकालो। चलो पकड़ो रस्सी लंबी, इस वाली रस्सी पे आ जाओ, लंबी पे। थोड़ा शोर बचाओ, बोलो गंगे मैया की। एक दूसरे का हाथ पकड़ के चैन बनाओ, लंबी रस्सी करो इसको। यस चलो, आप भी भैया पीछे आओ, पीछे। थोड़ा रस्सी पकड़ के रखना, आगे पानी तेज आएगा। अरे भाई क्यों फाड़ रहे हैं? अरे उनको बोला वो रस्सी छोड़ा हुआ है। अगर रस्सी छोड़ना है बोर्ड से इधर रहो, पीछे पीछे की साइड जाओ। निकाल ले तो ना भैया, हैं? ये ओए मजा आ जाता है। अरे तुम तो नाव को पलट रहे हो। हमें तो नाम में बिठा लेना बहुत था यार। कौन आ रहा है? बोलो गंगा मैया की। हर हर महादेव। गाना आता है, गाना गाना आता है। इसको छोड़ दो भैया, इसको छोड़ दो। अरे इसको छोड़ दो, कमर पे रस्सी है तुम्हारे। पैर से धक्का मारो। चलो भैया आप भी जाओ उधर, बड़ी रस्सी पे जाओ। चल भाई बड़ी रस्सी पे जा, पीछे आराम से जाओ, पीछे पीछे जाओ, लंबा करो, उधर करो, दूर के लिए। आप भी जाओ उधर, आ जाओ भैया। लो आराम से जाओ, इससे ज्यादा जाने को मन नहीं कर रहा है। पास में आओ, पास में। तेज आ गया पानी, तेज स्विमिंग करो। ये रो पास आ जाओ रे। तुम कौन सा बोल रहे हो? घर वाले को दिखा दिया, खुश हो गए बेटा बहुत। गाना है ना भाई, गाना आता है किसी को? कौन सा गाना है भाई? गाना सुना दो। चलो एक गाना सब मिल गया। कोई गाना गा लो। रवि गायका कौन सा गाऊं? प्यार मगर ये जाएगा, लेकिन छुप छुप के मिलने में से चुरा लो, दिल में कहीं दिल छुपा लो, अकेले न जाए, आओ तो गले से लगा ले, बरसात के मौसम में नहाई के आलम में मैं निकल आया, बोतल निकलता आया। लेने दो बड़ी बरसात में पी लेने दो। मजा आया ना। ये आगे जो रैपिड आ रहा है, रैपिड का नाम है डबल ट्रबल। हाँ पानी को खींच के चलाओ, थोड़ी रफ्तार बढ़ा के। उसके बाद वाला अगर ब्रह्मपुरी हुआ खींच देंगे। चलो पैडल एक साथ थोड़ा रफ्तार बढ़ाओ, जल्दी जल्दी। बहुत दिन हो गए, 3 दिन बाद। तो भैया खींच के लो, खींच के। खींचो खींचो खींचो।
चलो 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 चलो, बॉडी मूवमेंट करो, बॉडी को आगे पीछे चलाते रहो चलाते रहो चलाते रहो। चलाओ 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 चलाओ, दम लगा के दम लगा के दम लगा के। चलो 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 चलो, खींचो खींचो। खींचो दोनों तरफ से, खींचो दोनों तरफ से, खींचो। अंदर चले आए, कान आ रहे हैं। चलो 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 चलो, खींचो खींचो खींचो। ओके स्टॉप। इधर देखो, थोड़ा शोर मचाओ। चलो 1 2 3 गो। हाँ जाओ भैया जाओ चलो भाई चलो चलो आप भी पूछ जाओ। चलो 1 2 3 गो। चलो भैया नेक्स्ट, ऐसे ही मार दो, बिना रस्सी के मार दो, इधर आ जाओगे, फ्लो है। चलो 1 2 3 गो, जंप, गो गो गो। भाई हट जाओ। चलो 1 2 3 गो। रस्सी पकड़ लो, रस्सी पकड़ लो, वो रस्सी फेंक दो उनको, आगे फेंक दो वाली। जाओ, और कोई जाना चाहता है जाओ, फटाफट जाओ। हेलमेट लगा लो भैया, हेलमेट। चलो भैया, और जंप करना है किसी ने? जाओ जाओ। अरे भाई लास्ट ही जंप है जो, इसके बाद नहीं जंप मिलेगा, ऐसे भी मार दो। अरे नहीं लगेगा, कह रहा है 15 फीट पानी है अभी। चल भाई 1 2 3 गो। खड़ा होके मार दे, खड़ा होके जब मार दे कहीं नहीं जाएगा। नाक बंद कर ले, नाक बंद करके खड़ा होके मार दे ऐसे। अरे नाक बंद करके खड़ा होके मार दे। चलो भाई भाई हट जाओ थोड़ा। चलो मारो। चलो भाई ये लास्ट जंप है। अरे कपड़े सूख जाएंगे आगे, अभी बहुत दूर है। जा भाई चलो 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 चलो। कपड़े बोल गंगा मैया की वाली जगह आ गई। अभी पानी में है वो। झटका मारो जोर से, झटका। इनको तो बिना पिए चढ़ गई। आ जाना भैया, है झूले से पहले वाइस लक्ष्मण झूला बन रहा है। तैयार हो चुका है। ये बजरंग सेतु का काम लगभग समाप्ति की ओर है। शीशे वाला पुल का है यही है भाई, शीशे वाला। चलो चलो चलाओ। स्टॉप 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 स्टॉप। चलो भाई इधर देखो, थोड़ा शोर मचाओ। बोलो गंगे मैया की।
चलो थोड़ा जोर लगा के। खींचो खींचो खींचो, पानी को खींचो, खींच के लो, खींच के लो, खींच के लो।